پچھلی قسط میں آپ نے دیکھا حبہ خاتون اور یوسف شاہ کی قابل رشک زندگی اپنے جوبن پر ہے۔ حبہ خاتون جہاں صوفیانہ موسیقی میں نئے رنگ بھرتی ہے، وہیں خوبصورت اور رومانی گیت بھی لکھنا شروع کرتی ہے۔ سلطان ملکہ کی محبت میں ملکی امور بھول جاتا ہے، جنگ میں مغلوں کو شکست ہوتی ہے اور پھر مغل حکمران اکبر سلطان کو دوستی کا پیغام بھیجتا ہے۔ اکبر کے ساتھ ملاقات سے پہلے یوسف شاہ چک حکومت کی باغ ڈور حبہ خاتون کے ہاتھ میں دیتا ہے۔ حبہ خاتون سلطان کے غم میں نڑھال ہو جاتی ہے، انتظار اور اندیشے اسے گھیر لیتے ہیں، اور ایک دن اسے ایک پیغام ملتا ہے جسے پڑھ کر وہ حیران اور ششتر رہ جاتی ہے۔ آگے کیا ہوا آئیے دیکھیں۔ ابھی تک جتنے بھی پیغام ہم تک پہنچ چکے ہیں وہ اکبر کی طرف سے موصول ہوئے ہیں۔ آخر سلطان کشمیر کی طرف سے کوئی بھی ذاتی پیغام ہم تک کیوں نہیں پہنچتا؟ یہی وجہ تو ہمیں بے قرار کر رہی ہے ملکہ معظمہ۔ ہم نے سلطان کشمیر عالم پناہ سے پرارتھنا کی تھی کہ کسی بھی وفادار خادم کو اپنے ساتھ سفر پر لے جائے، پر نہ جانے، حالانکہ وہ ہر سفر پر اس خادم کو اپنے ساتھ رکھا کرتے تھے، لیکن خدا جانے راجہ مان سنگھ نے ذل الہی سے کیا کہہ دیا کہ وہ اتنے لمبے سفر پر اکیلے ہی نکل پڑے۔ یہ خدشات میرے وسوسے کو ہوا دے رہے ہیں۔ آخر مان سنگھ نے انہیں اکیلے سفر کرنے پر کیوں مجبور کیا؟ کیوں مجبور کیا؟ ملکہ معظمہ، سپہ سالار نے سفید پوش فوجی جاسوس سلطنت مغلیہ کے ارادے بھانپنے کے لیے بھیج دیے ہیں، وہ ان قریب خبر لے کر آتے ہی ہوں گے۔ ہمارا دل بہت گھبرا رہا ہے وزیر اعظم، کوئی جتن کیجیے، کوئی وسیلہ تلاش کیجیے، سلطان کشمیر کی خیریت کی خبر سننے کے لیے ہمارا دل بے چین ہے، بہت بے چین ہے۔ جی ملکہ عالیہ، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں۔ نہ جانے عالم پناہ مغل دارالخلافے میں ہم کتنے دن قیام کرنے کا ارادہ رکھتے ہوں گے۔ بادشاہ سلامت کا وہاں شان شان استقبال ہوا ہوگا۔ ملکہ معظمہ، سلطان کشمیر اب کچھ ہی دنوں کے بعد لوٹنے والے ہوں گے۔ وہ غیرت مند اور بہادر خون کے سربراہ ہے ملکہ عالیہ، آپ اداس مت ہو جائیے، بے فکر رہیے، ہجر کا یہ عالم اب چند ہی دنوں کا مہمان ہے۔ نہ جانے کیوں میرا دل ڈوب رہا ہے، لگتا ہے جیسے میرے سلطان مجھ سے دور جا رہے ہیں۔ یہ کمبخت دل بھی خیر کی گواہی نہیں دے رہا ہے۔ اللہ سب ٹھیک کرے گا، انشاءاللہ ہمارے سلطان واپس ضرور آئیں گے۔ راجہ مان سنگھ انہیں اپنے ساتھ لے گئے ہیں اور وہ ان کی واپسی میں بھی رہبری کریں گے۔ آخر راجہ مان سنگھ بھی بہادر اور کول کے پکے راجپوت ہیں۔ ہمیں راجہ مان سنگھ کی نیت پر نہیں، مغلیہ دربار کے سازشی عناصر پر شک ہے۔ اب آپ اپنے چہرے پر یہ اداسی کی کیفیت تاری نہ رکھیں۔ رفیقہ جی ملکہ علیہ، کیا تم نے کبھی سلطان کو مجھ سے ناراض ہوتے ہوئے دیکھا ہے؟ یہ آپ کیا فرما رہی ہیں ملکہ علیہ، آپ تو ان کی دل کی مسرت اور اونٹوں کی مسکراہٹ ہیں۔ تو پھر وہ مجھ سے روٹ کر یوں کیوں چلے گئے؟ حکومت چلانے کے لیے کبھی کبھی
बादशाहों को भी अपने महबूब से जुदा होना पड़ता है। उन्हें वतन अजीज की तरफ माइल करने का इल्जाम हमारे सर ही आता है। वो तो आपका फर्ज था मलिका मौसम, और आप सुल्तान कश्मीर अपना फर्ज निभा रहे हैं। न जाने आजकल क्यों हम अपनी तन्हाइयों में कैद होना चाहते हैं। हमारी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है रफीका। तकदीर भी हमारे साथ कौन सा मजाक कर रही है। जाओ रफीका जाओ, हमें बिल्कुल तन्हा छोड़ दो, बिल्कुल तन्हा। इसीलिए ये पैगाम मलिका मौजमा तक पहुंचाने में उजरत दरकार है। मलिका मौजमा आप ही का इंतजार फरमा रही है। क्या सिपा सलार आ गए? हम उन्हीं के लिए मुंतजिर थे। आप चलिए, हम आ रहे हैं। सिपा सलार जरूर अच्छी ही खबर लाए होंगे। या अल्लाह, उनको सलामत रखना। मलिका मौजमा का इकबाल बुलंद रहे। मलिका मौजमा सुल्तान कश्मीर का यह सिपे सलार अदा बजा लाता है। सिपे सलार, हम बड़ी बेसब्री से आपका इंतजार कर रहे थे। क्या खबर है सिपे सलार? आपकी खामोशी हमें इस तरह में मुब्तला कर रही है। खबर ठीक नहीं है मलिका मौजमा, ये खाकसार। खबरदार, जो कोई भी बुरी खबर जुबान से निकाली तो मुझ में और सहने की ताकत नहीं। खबर ये है मलिका मौजमा, हमारे सुल्तान अली जा को मुगलिया शहंशाह जलालुद्दीन अकबर ने कैद कर लिया। ये धोखा है, बार बार हमसे हारने वाला हमारे सुल्तान को कैद करके ये समझ रहा है कि वो हमसे जीत गया है। इस वक्त सबसे पहले मुल्क की सरहदों की हिफाजत की तरफ तवज्जो देनी हो, मुल्क के अंदर किसी किस्म की उथल पुथल ना हो, इस बात का खास ख्याल रखना होगा। मैं सारे दरबार को यकीन दिलाता हूँ हमारी फौज हर लिहाज से चौकस है। आप मुल्क की हिफाजत के लिए जो भी तजवीज करेंगे उस पर फौरी तौर से अमल किया जाएगा। अंदरूनी सलामती केशवराम संभालेंगे। मगर वजीर आजम, दरबार के पेशे बगैर एक और गंभीर मसला है, और वो मुल्काई मौजमा हब्बा खातून की तबीयत और कैफियत। शाही हकीम ने आज मलिकाई मौजमा के बारे में सख्त तशवीश का इजहार किया है। इस सदमे से उनके दिमाग पर बड़ा गहरा असर पड़ा है। मैं कहा हूं
यूसुफ, छोड़ दो मुझे, मैं उसे तलाश करूंगी, मैं यूसुफ के पास जाऊंगी। यूसुफ, मैं तुम्हें जरूर तलाश करूंगी, खेतों में, खलियानों में, आबशारों में, हर जगह तलाश करूंगी। जब तक मेरे जिस्म में जान है, मैं तुम्हें जरूर तलाश करूंगी। यूसुफ, छोड़ दो मुझे। देखो देखो, वो जाफरान सारों में मेरा इंतजार कर रहा है। हाँ, वो मेरे गीतों का दीवाना है, वो मुझे बुला रहा है। छोड़ दो मुझे। जैसा कि आप सबको इल्म है कि अब हमारे पास बगैर मुकाबले की और कोई चारा नहीं है, क्योंकि ये ना सिर्फ सुल्तान मुअज्जम की सलामती का मामला है बल्कि पूरे मुल्क की हिफाजत का सवाल है। मुझे उम्मीद है कि आप सब अपने अपने फराइज तनदेही से अंजाम देंगे। खुदा हम सबको कामयाबी अता करे। इस तरह मायूस नहीं होना चाहिए मेरे दोस्त, इस तरह मायूस नहीं होना चाहिए। मैं तो अपने बूढ़े बाप और बच्चों को छोड़ के जा रहा हूँ। मेरे भाई, ऐसा मत कहो मेरे भाई, उस खुदा पे भरोसा रखो रहमान भाई, तुम्हें कुछ नहीं होगा। इतने साथियों को हमने इस वीराने में मरते हुए देखा है मेरे भाई, उन्हें उन्हें खिदुर चीले खा रहे होंगे, हमारी कोई नहीं सुनता, कोई नहीं सुनता। पानी, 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 पानी। माँ, मुझे अपनी बाहों में ले लो। माँ, ऐसा मत कहो मेरे भाई, वो देखो, मेरी माँ मुझे बुला रही है, मेरी माँ मुझे बुला रही है, मेरी माँ। रहमान, रहमान। वादा निभाने तो आजा, आजा मेरे शहजादे, अपना वादा तो निभा जा शहजादे, आजा मेरे शहजादे। तुम मुझसे छुपकर कहां चले गए, कहां चले गए? अपना वादा निभाने तो आजा, आजा मेरे शहजादे, अपना वादा तो निभा जा शहजादे, आजा। ठीक है मेरे महबूब, तुम उसे आंग मिचाली खेलता जा, मुझे तक पाता जा, लेता जा मेरी मोहब्बत का इम्तिहान। तू क्या समझता है कि मैं थक हार कर तुझे ढूंढना छोड़ दूंगी, तुझे तलाश करना छोड़ दूंगी? नहीं,
नहीं मेरी महबूब, मैं आखिरी दम तक तुम्हारे तुम्हें ढूंढती रहूंगी, तुम्हें तलाश करती रहूंगी ये सब, मैं तुम्हें ढूंढती रहूंगी ये सब। किस सौतन ने कर दिया गम के हवाले, क्या मिला तुझको सितम इस औरत को। कौन है ये? अरे कोई पगली दीवानी लगती है। हाँ ऐसा ही लग रहा है, बेचारी को न जाने कौन सा गम खा गया है। अरे हमको ये हमारी मोहसिन, हमारी मलका हब्बा खातून है। देखो देखो तो क्या हालत बना रखी है इसने अपनी। चल हम तुम्हें घर ले चलते। घर? कौन सा घर? किसका घर? मेरा घर तो खो गया, मेरा घर खो गया, मेरा शहजादा मुझसे रूठ गया। चल बेटी हमारे साथ चल, हम तुम्हें पलकों पे जगह देंगे। आ बेटी इस शहर में, इस वादी में आज भी तुम्हारे रसीले गीत गूंज रहे। कैसे गीत? कौन से लम्बे? सांस तो कब के टूट चुके हैं, सुर कब के बिखर चुके हैं, इन हवाओं में, इन वादियों में सिर्फ नाले रह गए, सिर्फ नाले। कब तक यहाँ बैठी रहोगी बेटी? बाबा जाओ ना, मुझे अकेला छोड़ दो, मैं अकेले में तो बातें करना चाहती हूँ। किसके साथ बेटी? कौन है यहाँ? इन पेड़ों के साथ।
परिंदों के साथ, आप चारों के साथ। देखो देखो, मैं उन्हें अपना हाली दिन सुना रही हूं, और वो वहां आंसू बहा रहा है। वो आंसू बहा रहा है। चलो इसको इसके हाल पे छोड़ दो। देखो मेरी जान, तुम्हारा यूसुफ तुम्हारे पास आ गया है। देखो मेरी जान, तुम्हारा यूसुफ तुम्हारे पास आ गया है। अब नाराजगी छोड़ो। कुछ मसाइल ऐसे थे जो अकबर के साथ हमें तय करना था, और मसाइल तय करने में वक्त तो लग ही जाते हैं, और ये सब आपी का तो मशवरा था। खैर, तुम्हारा यूसुफ तुम्हारा है, तुम अपने यूसुफ को माफ तो कर सकती हो ना। यूसुफ, यूसुफ, मेरे यूसुफ, यूसुफ, मेरे यूसुफ, यूसुफ। क्या मजा रहा है? अरे कोई तवज्जो नहीं दे रहा है, मार दो लात। अरे छोड़ो, पागल है कोई? हाँ, उस पारी पे पागल। अरे नहीं, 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 कौन है? अरे जालिमो, डरा दिया ने कश्मीर की इस रसीली आवाज को। कश्मीर की रसीली आवाज? मालूम है, मालूम है, तुम लोगों को मालूम है कौन है ये? हब्बा खातून रहती दुनिया तक इसका नाम गूंजता रहेगा, इन बादलों में गूंजता रहेगा, इस वादी में गूंजता रहेगा, गूंजता रहेगा, गूंजता रहेगा। हब्बा खातून, हब्बा खातून।